हर साल हमारे देश के हजारों लोगों को बाढ़ के कारण जान चली जाती है, लेकिन अब जान जाने की संभावना बहुत कम हो गई है, क्योंकि मार्केट में नया बोट आ चुका है जो रिमोट के द्वारा कंट्रोल किया जाएगा और डूबने वालों को आसानी तरीके से बचा लिया जाएगा। जिसने भी ये बोट बनाया है उसको दिल से सलाम है।